the buffalo and the donkey, because it just stuck to me when they said it, and it was not just Deepa, with Nandi sir, when we spoke to him, it pained them a lot because they were the outsiders who came from Tripura. When she first came to the national camp in 2009, nobody even wanted to train this girl. She may have been winning medals at the national level and all the junior level, but nobody had time for her. मुझे बोल दे अलग बात है कोच को भी वो एक और साथ में तो दूसरा को जो खड़ा है वो हंस रहा है वो कुछ रिएक्शन नहीं ना डांटना वगैरह कुछ मैं तो उल्टा बोलने ही वाली थी उनको कुछ बट मुझे रोक दिया नहीं कुछ नहीं तो हमने सोचा कि नहीं उनकी मुंह हम परफॉर्मेंस ही बंद कर सकते और कुछ नहीं One of the reasons why you've seen where they've reached today is they've channeled this hurt into success on the pitch. And when she saw Ashish win the medal at the Delhi Commonwealth Games, she was in the final as well. And how many of us remember that Dipa Karmakar was in the final of the Delhi Games? We all who covered that games, we hardly even remember because we won so many medals. I think 100, we crossed 100 tally at those games. So I think she wanted to win a medal at these multi-discipline games. For her, that became a passion. And when they used to do this practice day in, day out, the sniggers from the people around was that, "Arey, what will happen? Ye dekho, ye gadhi hai, ye iska coach gadha hai, ye bhens hai, ye jo bolta hai karte rehte." They kept practicing. But when they found the Produnova, Mr. Nandi was scared. Can she do it? She said, "I will do it. If this is going to win me a medal at the games, I will do it." And that same bhens and the gadha thing, you know, that he would keep at her, keep doing it, and she would keep repeating it. They did so many repetitions that when she finally did it at the Commonwealth in Glasgow, she had a hairline fracture, but she landed it. And you should just see that footage, it's on YouTube. Oh, oh, she makes it! See the reaction of everyone else around it. Usually gymnasts, when the other gymnasts are performing, don't look that side. Everyone was staring at her and you could see that disbelief in their eyes. And I think that was the last laugh for them. मुझे कॉम्प क्वालिफिकेशन दिन ही लग गया था थोड़ा वॉल्टिंग फर्स्ट अपैरेटस में तो उसमें मुझे एंकल में क्रैक पड़ गया था बट हमारे लिए मेडल हमारी गर्ल्स के लिए जिमनास्टिक की बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि 2010 में एक बॉयज़ का मेडल था गर्ल्स का कुछ नहीं था तो हमें हर जगह बहुत बिट्रे करता था हर कुछ अगर चाहिए तो सिर्फ बॉयज़ को गर्ल्स को कुछ नहीं जैसे फॉरेन कोच आया था एक तो उन्होंने भी बोला सिर्फ मेडल ले सकते तो 2014 में ये बॉयज़ ले सकते गर्ल्स से कुछ नहीं होगा उनको मतलब हम ऐसे एक जैसे साथ में सपोर्टिंग स्टाफ जैसे हमें ऐसे ही रख दिया एक गर्ल्स की कैंप लगा के ऐसे मतलब हर एक अपैरेटस में जाओ जैसे वॉल्टिंग हो कुछ भी हो पहले बॉयज़ करेंगे फिर गर्ल्स को मिलेगा टाइम रहेगा तो फिर गर्ल्स करेंगे जैसे हम बहुत दिन रुके भी थे पहले बॉयज़ कर ले फिर हम करेंगे तो वो सब चीज़ हमें बहुत चुभता था एक दिन तो फॉरेन कोच एक थे हमें बोला जिम हॉल्ट कि सिर्फ ये बॉयज़ ही मेडल ला सकते गर्ल्स कुछ नहीं कर सकते तो उस दिन हमारे नंदी सर की आंख से पानी निकला और सारे गर्ल्स को लाइन अप करके उन्होंने इतना डांटा क्यों नहीं कर सकते हम सिर्फ बॉयज़ क्यों कर हम क्यों नहीं तो हमने बोला नहीं हम करेंगे सर तभी हमारे डिसाइड थी कि हम प्रोदुनोवा करेंगे इन ग्लासगो दीपा बिकेम द फर्स्ट एवर इंडियन वुमन जिमनास्ट टू विन अ मेडल एट द कॉमनवेल्थ गेम्स हर बेस्ट दो वाज येट टू कम 2 years later, the young woman from Tripura became the first Indian gymnast to qualify for the Olympics in over 50 years. At Rio, she would show her landing the Produnova at Glasgow was no fluke. Considered among the most dangerous maneuvers in gymnastics, only 5 women in the world have landed the vault successfully. मुझे भी नहीं पता कि मीडिया ने क्यों इसका नाम डेड वॉल्ट दिया वो सच में डेड वॉल्ट नहीं है वो प्रोदुनोवा ही है कि एक रशियन लड़की ने किया था जिसका नाम है प्रोदुनोवा जो पहली बार अटेम्प्ट करते तो उसकी नाम से वो वॉल्ट हो जाते वही है प्रोदुनोवा मैंने खुद इसीलिए अटेम्प्ट किया था क्योंकि वो सबसे हाईएस्ट वॉल्ट है
और मुझे लगा कि मैं उसको कर सकती हूँ. मुझे मेरे से ज़्यादा मेरे कोच को लगा, नंदी सर को, कि नहीं वो कर सकते और बहुत इजीली कर सकते वो. ऐसे एक बहुत फॉरेन कोच भी आया था हमारे इंडिया में, वो भी बोले कि नंदी सर मेरे लाइफ को ख़राब कर दे रहे, मेरे वो उसको वो उसका डेथ हो जाएगा ऐसे ऐसे. और देखिए डेथ तो क्रिकेट भी खेले तो बॉल लगे तो सिर्फ उसका भी डेथ हो सकते. द प्रोडुनोवा वुड टेक हर विद इन टचिंग डिस्टेंस ऑफ एन ओलंपिक मेडल. The Olympics has always been athletics, it's been gymnastics, it's been swimming. These are the three core sports at the heart of the Olympic program. And the greatest, do you know who the greatest shooter is in the Olympics? Not too many will know. But everyone knows Nadia Comaneci. Everyone knows Oksana, her idol. Everyone knows Svetlana Boginskaya. So, you know, that's the beauty of the Olympics. This is one of the mother sports. And for an Indian to get there was massive. For her to qualify was outstanding. And just to reach the final was like, I remember it was late at night. It was perhaps at 10:30, at 11 o'clock at night there. It was about to get prime time morning viewing in India when the result came that Dipa was 8. India's Dipa Karmakar created history. Country's first ever gymnast. Qualified for the Rio 2016 Olympics. I think she writes in the book and on how it started off and she kept going down and she kept thinking, I will not make it. But I think Svetlana Boginskaya and a Hungarian judge was sitting with her and they said, relax, you will make it. देखिए क्वालिफिकेशन के बाद हमारे पास 7 days था, तो वो बहुत ही बीच में मेरा बर्थडे भी आया था, मतलब एक अलग ही था. बट मुझे नहीं पता था इस 7 days में इंडिया में क्या हुआ, क्योंकि मैं ना सोशल मीडिया से जुड़ती थी, ना मेरे पास फ़ोन वगैरह रहता था, क्योंकि मुझे मेरे कोच वो सब चीज़ में से नंदी सर बहुत दूर रखा. तो कभी कभी सर वो सब दिखाते थे, कॉमेडी वाला शो वगैरह दिखाते थे कि थोड़ा सा माइंड भी फ्रेश हो. सच में मुझे कुछ भी नहीं पता था कि क्या है क्या नहीं इंडिया में. हाँ, डाइनिंग हॉल इतना बड़ा था देख के तो, मतलब और पूरे आइसक्रीम की फैक्ट्री थी. या मतलब सच में इतना ज़्यादा मुझे खुश हो गया था मैं देख के. और ना मुझे आइसक्रीम वगैरह खाने की कुछ था परमिशन था एकदम भी नहीं. फिर वहाँ पे मैं यूसेन बोल्ट को देखा, मतलब मैं उसके सामने नहीं गई, मैं दूर से देखा वो कितना लंबा है दूर से. मतलब बहुत खुशी हुआ मुझे इतना बड़े जो स्पोर्ट्स की सब हीरोज़ हैं उनको देखा. मतलब बहुत ही अच्छा लगा कि वो लोग भी हमारे साथ अभी डाइनिंग हॉल में खाना खा रहे, तो बहुत ही अच्छा लगा. इन द फाइनल्स एट रियो, लाइक पीटी उषा एंड मिल्खा सिंह बिफोर हर, दीपा वुड मिस एन ओलंपिक मेडल बाय अ विस्कर. बट शी हैड ऑलरेडी क्रिएटेड हिस्ट्री प्रोड्यूसिंग द बेस्ट एवर परफॉर्मेंस बाय एन इंडियन जिमनास्ट एट द ओलंपिक्स. जब मेरा वर्ल्ड ख़त्म हुआ मैं फोर्थ फिनिश किया, क्योंकि मेरे पास मेडल नहीं है, मेडल ही होते हैं और फोर्थ ही होते. तो मैंने तुरंत सर को बोला, सर अब तो हमें कोई लेने नहीं आएगा, तो हम टैक्सी पकड़ के चले जाएंगे. फिर सर ने मुझे बताया कि नहीं तुम्हें नहीं पता इंडिया में क्या क्या चल रहा है. फिर हमने जब फ्लाइट से उतरा फिर देखा क्या क्या चीज़ हुआ सब. ऐसे इस दोनों मेडलिस्ट के साथ मुझे खड़ा किया बिना मेडल के भी. Unarguably the greatest gymnast ever, Nadia Comaneci, the first to score a perfect 10 at the Montreal Olympics, equated the impact of her groundbreaking performance with that of Deepa's at Rio. She writes, I would never have attempted such a dangerous vault. It is truly a reflection of the bravery and the dedication of this lovely gymnast that she was successful in executing it at a place no less than the Olympics. Decades from now, they will still be watching it on YouTube. नादिया कोमानिची हमारे जिमनास्टिक्स की क्वीन है. जब वो ऐसी बात बोलती है तो सच में हमारे लिए बहुत प्राउड फील होते हैं. हमने कभी सोचा भी नहीं था शायद उनके फेस टू फेस बात करेंगी. और वो बोला कब, जिस दिन फाइनल चल रहा था, जब मेरा सेकेंड वॉल था, वो क्रॉस फिंगर करके बैठे थे कि शायद उसकी अच्छा हो जाए. बट मेरा अच्छा था उस दिन. कभी कुछ हो जाते थोड़ा सा, जो 2% जो नसीब भी साथ वो नहीं था, उसने वो भी बोला. तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ऐसे एक जिमनास्टिक्स को, जिनके वजह से पूरे जिमनास्टिक्स पूरे वर्ल्ड में जानते, अगर कोई भी जिमनास्टिक बोले सब बोलते, अभी छोटे से बड़े जितने भी एज हो जाए, वही नादिया कोमनी 76 मॉन्ट्रियल ओलंपिक. तो हम बहुत खुश होते कि हमारे जिमनास्टिक की जो क्वीन है, इन्होंने हमें इतने अच्छे कमेंट्स किया, जिसमें हम बहुत प्राउड फील करते हैं.
मैं बॉयज़ के तरफ ही था तो हमारा काउंसिल सेक्रेटरी था मिस्टर मानिक पुरोकाइस्त उन्होंने एक दिन बोला कि देखो हमारा बॉयज़ का त्रिपुरा का बॉयज़ का बहुत अच्छा रिजल्ट है आप गर्ल्स की तरफ चला जाए मैंने कहा नहीं मुझे नहीं इंटरेस्ट गर्ल्स की तरफ जाना तो बहुत दिन इनके साथ मेरा बातचीत होते थे बुला के बात नहीं आपको जाना ही है तो उन्होंने एक दिन मेरे को ना ऑर्डर पकड़ा दिया नहीं आपको ये सेशन चेंज करना है आपके गर्ल्स की तरफ जाना है तो गर्ल्स की तरफ गया तो देखा गर्ल्स रिजल्ट है ही नहीं क्योंकि त्रिपुरा उस टाइम ऐसा था मतलब बंगाली थे मैक्सिमम तो गर्ल्स को ना मतलब 5:30 बजे छुट्टी देना पड़ता था पेरेंट्स बोलते थे नहीं इतना टाइम बाहर नहीं रहना है तो मैं ना बहुत दुखी हो गया था कुछ दिन बाद दीपा आया तो दीपा के साथ जब जुड़ गया तो मेरा सपना थोड़ा सा पुराना सपना जो मेरा ओलंपिक का सपना था मैंने उसको लेके देखना शुरू कर दिया तो बस देखते देखते आज इधर तक पहुंच गया मेरा दादी था उनका डेथ हो गया 2-3 साल पहले मेरी दीदी है बड़ी बहन है जब मैं हुई तो मेरी दादी आधे रास्ते से आ गई जैसे सुना उन्होंने फिर से लड़की हुई बोले फिर से लड़की ठीक है बाद में जाऊंगी करके आधे रास्ते से घर में चली आई थी बट वो बाद में बहुत रियलाइज़ किया उन्होंने देखा नहीं मुझे ओलंपिक मतलब मैंने खेल लिया था बट उससे पहले उन्होंने देखा था 2014 कॉमनवेल्थ गेम्स फिर एशियन चैम्पियनशिप मेडल के बाद वो इतने ज़्यादा मतलब प्यार करती थी रोती थी वैसे नहीं वो पहले भी करती थी हम मुझे भी तब मतलब बोलती कि अगर हमारी पूरे वो 7 पीढ़ी को आगे ले जाने वाले मतलब कोई अच्छे काम करके आए वो इस कारण अभी तुम्हारे जैसी बेटी हमें मिले मतलब उनकी जितने भी सोना गहना थी जितने भी कुछ मुझे नहीं देके गया वो दीदी को देके गया कि नहीं वो तो जॉब करती है वो बना लेगी वो नहीं बट मैं तुझे बहुत प्यार करती हूँ मतलब वो सच में बहुत लास्ट 4-5 साल वो बहुत प्यार किया मुझे बट पहले वही होते वो हर एक पहले कल्चर ऐसे थे अभी नहीं है कि एक लड़की के बाद दूसरे होने के बोलते दूसरी भी लड़की बट मेरे पापा हमेशा ऐसे नहीं सोचते थे मुझे हमेशा बेटे की लड़ाई में कभी भी कपड़े में या अगर बड़ी है मतलब मैं दूसरी लड़की को बोल के उसको ऐसे नहीं उसको ऐसे रखो ऐसे कभी नहीं देखिए ये जब आया मेरे पास 1-1.5 साल के बाद ही मेरे को पता चल गया ये बहुत जिद्दी लड़की है उस ये तो कुछ कर पाएगी तो एक्चुअली सब जूनियर लेवल पे मेरे पास आया मेरे पास सीनियर लड़की थे तो एक दिन उसने गुस्सा होकर मैंने बोला कि सर आप मेरे को दीदी की तरह क्यों नहीं कराते मैंने कहा बेटा तू अभी बच्चा है इतना लोड नहीं दे सकता हूँ मैं कोच हूँ ओवरलोड हो जाएगा तो तू बीमार पड़ जाएगा या चोट लग जाएगा कहता है नहीं मेरे को कुछ नहीं होगा मेरा पिताजी वेट लिफ्टिंग कोच है मेरा घर में हमेशा खाना रहता है बहुत सारे मीट रहता है मच्छी रहता है मैं खूब खाता हूँ आप चिंता ना करो सर दीदी की तरह मेरे को भी लूट दो मैंने कहा हाँ ठीक है मुझे सोचने दे मैं फिर करता हूँ तो आहिस्ता मैंने उसको थोड़ा सा ना ओवरलोड ही दे दिया जो एक कोच को नहीं करना चाहिए तो देखा था उसका मतलब जीत भी है और थोड़ा बहुत स्टेबल भी था वो स्ट्रेंथ स्पीड और लड़की की तरह नहीं थी थोड़ा सा स्पेशल था तो हमें कभी कभी ऐसा रिस्क लेना पड़ता है हम जब कभी कहीं बोलते थे कि हम जिमनास्टिक वो क्या सर्कस होती थी क्योंकि गर्ल्स तो करते नहीं ऐसे तो हमें बहुत ही बुरा लगता था कि हम ऐसे एक गेम को चूज़ किए जो जिमनास्टिक ना कोई जानते ऐसे एक स्टेट से बिलोंग करते त्रिपुरा ना कोई जानते क्योंकि वो सब बांग्लादेश बोलते थे मतलब बहुत ही खुद को ऐसा लगता था कि हर एक चीज़ में सब बोलते थे अच्छा ये वो है मतलब हम जो चीज़ कर रहे हैं वो कोई भी नहीं जानते अब तो चेंज हो गया अब कोई नहीं बोलेगा वो सरके से अब लड़कियां भी जिमनास्टिक्स कर रहे मतलब लड़कियां भी कुछ कर सकते आगे She's won a World Cup medal, which is, I think it got overshadowed with Mary Kom's gold that day, but nobody in India has won a World Cup medal in gymnastics. That's what she's shown. She's back, and that's why the road to Tokyo has opened up again. It was important for her to win that, in my opinion, because when you come back from injury, you need that one spark to really give you the belief that I can do it again.
क्वालिफिकेशन भी बहुत डिफिकल्टी हो गई, पहले से चेंज हो गए, पहले जैसा नहीं। अगर पहले जैसा रहते तो मैं बोल देती हाँ शायद था, अभी बहुत डिफिकल्ट। पहले जैसे यूएसए वगैरह सिर्फ टीम जाते थे, अभी उनकी इंडिविजुअली भी कंटिजेंट दो दो करके बढ़ गए, ऐसे जैसे 12 कंट्री क्वालिफिकेशन ऐसे और दो बढ़ गए इनकी, ऐसे हो गए। तो मतलब थोड़ा सा और जो लोग कंट्रीज अच्छे उनके लिए बेनिफिट हुई, और जो हम बहुत फेस करके स्ट्रगल करके पहुँचते इनके लिए और स्ट्रगल हो गई। तो हम पूरे मेहनत कर रहे हैं, अभी हम पूरे कोशिश कर रहे हैं कि क्वालिफाई तो करें और अपना अच्छा करें, देखिए आगे क्या होता है। I look at Dipa and I always call her a game changer for Indian sport because she's joined that list of Mary, she's joined that list of Saina Nehwal who took a sport and took it to a and put it on a pedestal. That is what Dipa has done. Today nobody will look around and think, oh, gymnastics, wo kaun sa sport hai? As she says, aap circus karte ho? Nahin, it's not circus. This is a serious sport and she has put gymnastics on the world map. Love your morning fix? Help support our journalism. Subscribe to Scroll Plus using the link in the description.